अगर आपके भी कान से सीटी की आवाज आती है या फिर कान से गूंज सुनाई देती है तो आप कान की किसी परेशानी से गुजर रहे हैं। ऐसे में ये छोटी सी एक्सरसाइज आपकी परेशानी कम कर सकती है। नमस्कार, मैं तनु चौधरी, आप देख रहे हैं हिंदी खबर। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एक्सरसाइज की बात करते हैं तो सबसे पहले आप नाक बंद करें और मुंह को बंद करके हल्के से हवा बाहर फेंकें। उसके बाद यह कानों के दबाव को संतुलित कर सकता है। अब अपनी जॉय को गोलकार में घुमाएं और धीरे धीरे संतुलित करें। यह कान के आसपास की मांसपेशियों को आराम दे सकता है। अब गहरी सांस ले, कुछ सेकंड के लिए रोक रखें और धीरे धीरे छोड़ें। यह शांत और तनाव को कम कर सकता है। कान की बाहरी सतह को हल्के से दबाएं और गोलाकार में मसाज करें। इससे ब्लड सर्कुलेशन में सुधार हो सकता है। गर्दन और कंधों की हल्की स्ट्रेचिंग करें। इससे मांसपेशियों के तनाव को कम किया जा सकता है, जो कान की समस्याओं को प्रभावित कर सकता है। शांत वातावरण में कुछ समय बिताएं और धीरे धीरे हल्की आवाजों को सुनने की कोशिश करें। इससे कान की संवेदनशीलता को सामान्य किया जा सकता है। अच्छी नींद लेना और नियमित नींद की आदत अपनाना कान की समस्याओं को कम कर सकता है। गर्म पानी से भरे पैड को कान के आसपास कुछ मिनट के लिए रखें। इससे रक्त संचार में सुधार हो सकता है। अब खाने की बात कर लूं तो जिंक और मैग्नीशियम से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसी हरी पत्तेदार सब्जियां और नट्स का सेवन करें। ये कानों की सेहत के लिए फायदेमंद हो सकती हैं। अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए देखते रहें हिंदी खबर और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।